हाय गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम लोग पटना के जू को घूमेंगे, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। कृपया करके आप सभी चैनल को सब्सक्राइब कर दे ऐसे ही और वीडियो के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो आज के वीडियो में इतना ही। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए जगह पर। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। कृपया करके आप सभी लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कर दें। थैंक यू।